वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से अपनी ख़राब यूएसबी या मेमोरी कार्ड को आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो चलो मैं यूएसबी लगाता हूँ। देखो मेरे पास फ्लैश ड्राइव है यूएसबी, इसको मैंने लगाया। ये इसकी प्रॉपर्टी चेक करता हूँ। आप लोगों के सामने देखें 0 बाइट शो हो रही है, मतलब इसकी प्रॉपर्टी भी शो नहीं हो रही है। अब इसको हम फॉर्मेट करके देखते हैं। यहाँ से मैं इसको फॉर्मेट करता हूँ। फॉर्मेट करने के बाद आप लोग देखेंगे कि फॉर्मेट होती है या नहीं होती। ओके, अनेबल टू फॉर्मेट। ये देखो इसकी प्रॉपर्टी भी 0 शो हो रही थी, ये फॉर्मेट भी नहीं हो रही थी। इट्स मीन ये ख़राब यूएसबी है, डैमेज यूएसबी है। इस तरह के मेमोरी कार्ड भी होते हैं, यूएसबी भी होती हैं। इसको हम ठीक करने के लिए सबसे पहले कमांड लाइन को ओपन करेंगे। कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करने के बाद हम इस कमांड प्रॉम्प्ट में कमांड्स लिखेंगे कुछ। हम इसको कमांड के ज़रिए फॉर्मेट करेंगे। फॉर्मेट करने के बाद हम इसको दोबारा यूज़ के काबिल बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें कमांड ले जो लिखेंगे वो है डिस्क पार्ट। डिस्क पार्ट आपने लिखना है विदाउट स्पेस लिखना है। डिस्क पार्ट लिखने के बाद एंटर कर देंगे तो हमारे पास न्यू कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगी। हम इसमें अब अपनी कमांड लिख के इसको फॉर्मेट करेंगे। आप लोग देखें, मैं आप लोगों के सामने लिखता हूँ। अपने कमांड को नोट करते जाना, साथ साथ लिखते जाइएगा। सबसे पहली कमांड है लिस्ट डिस्क, इसको स्पेस के साथ लिखना है। तो यहाँ पे हमारे पास पार्टीशन शो हो रही है। कौन सी? सबसे पहले जो पार्टीशन है 0 की, वो मेरी अपनी हार्ड ड्राइव है। जो 1 वाली शो हो रही है वो यूएसबी की है। मैंने यूएसबी को फॉर्मेट करना है, इसलिए मैं लिखूंगा सेलेक्ट डिस्क 1, क्योंकि मैंने यूएसबी को फॉर्मेट करना है। ये देखें सक्सेसफुली सिलेक्ट हो चुकी है मेरी। अब यूएसबी यहाँ से सिलेक्ट हो चुकी है। सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको क्लीन करूँगा, CLEN क्लीन लिख के इसको क्लीन कर दूँगा। तो इसमें से तमाम वायरस जो डिलीट मैंने कर दिया है क्लीन के ज़रिए से, तमाम वायरस से डिलीट हो चुकी है। क्लीन करने के बाद अब हम इसको क्रिएट करेंगे, क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, क्योंकि हमने प्राइमरी मेमोरी के लिए इसको यूज़ करना है। तो क्रिएट पार्टीशन, हम पार्टीशन बनाएंगे इसकी। इसके लिए सिंपल कमांड लिखेंगे क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, लिख कर इंटर कर देंगे। तो सक्सेसफुली आप देखेंगे जो आप कमांड बिल्कुल ठीक लिखोगे उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर भी मिलेगा, सक्सेसफुली राइट। उसके बाद हमने इसको फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने के लिए सिंपल कमांड है, आप नोट कर लें। फॉर्मेट FS इक्वल FAT FAT32, इतना लिख के प्रेस कर दोगे तो फिर भी फॉर्मेट हो जाएगी। लेकिन साथ में अगर क्विक लिख दोगे ये जल्दी फॉर्मेट हो जाएगी। आप लोग देखेंगे क्विक लिखने से कितनी जल्दी फॉर्मेट है। 0% है, 0% से टोटल देखो फ़ौरन 100 पे चली गई। क्विक लिखने की वजह से इतनी जल्दी फॉर्मेट हो चुकी है। तो साथ में देखो लिखा हो गया सक्सेसफुली फॉर्मेट। जो कमांड आप बिल्कुल ठीक लिखोगे उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर मिलेगा, सक्सेसफुली करेक्ट है। उसके बाद हम लिखेंगे एक्टिव, तो हमारी ये ड्राइव एक्टिव हो जाएगी। उसके बाद सिंपल हमने एग्जिट लिखना है। एग्जिट लिखने के बाद हमारा कमांड लाइन का जो काम था वो प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। हमने इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसको हमने क्लोज कर देना। हमारे पास देखें ये ड्राइव थी हमारी, इसकी प्रॉपर्टी शो नहीं हो रही थी, अभी इसकी प्रॉपर्टी भी शो हो रही है। आप लोग देख सकते हैं पूरी टोटल प्रॉपर्टी शो हो रही है। 4 GB की यूएसबी थी तो वो शो हो रही है हमारे पास। अब हम इसको फॉर्मेट करके देखेंगे। पहले इसकी प्रॉपर्टी शो नहीं हो रही थी, प्रॉपर्टी शो हो रही है। पहले ये फॉर्मेट नहीं हो रही थी। अब हम इसको चेक करेंगे फॉर्मेट होती है या नहीं होती। तो अब आप देख सकते हैं कंप्लीट फॉर्मेट, ये सक्सेसफुली कंप्लीट फॉर्मेट हो चुकी है। इस तरह से हम कोई भी ख़राब यूएसबी हो, मेमोरी कार्ड हो, उसको आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।